ये माशाल्लाह एक बार फिर वादी रोहा बीर रोहा का मकाम तामीरी काम चालू है। हमारा ग्रुप माशाल्लाह यहाँ बीर रोहा की सप्लाई कुएं से नल के ज़रिए कर दी गई है और यहाँ पर लोग अपने माशाल्लाह हाजी नल के ज़रिए इसका पानी भर भी रहे हैं, पी भी रहे हैं माशाल्लाह। थोड़ा बहने दो उसको, फिर ठंडा आएगा, थोड़ा बह जाने दो, थोड़ा टाइम उसको बहने दो, फिर थोड़ा ठंडा पानी आएगा। अभी जो नल में जो गरम गरम होगा ना वो आ रहा होगा माशाल्लाह। अभी तामीरी काम चालू है, बन भी गया है काफ़ी।